हेलो फ्रेंड्स, आपके सामने है फ्री टू एयर डीटीएच का कार्ड। इस कार्ड में प्रॉब्लम यह है कि इसमें साउंड नहीं आ रही है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आती है। तो मैं आपको सबसे पहले टीवी का वॉल्यूम दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हम वॉल्यूम बढ़ा रहे हैं। ये आ गया डीटीएच का वॉल्यूम और ये है टीवी का वॉल्यूम। ये डीटीएच का फुल वॉल्यूम है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें ग्रिड आ रही है। ये देखिए, तो फ्रेंड्स इस जो साउंड की प्रॉब्लम है हम इसे रिपेयर करेंगे। फ्रेंड्स, ये जो साउंड की प्रॉब्लम आती है तो कार्ड में ये आईसी लगा है, इसका नंबर है 4558 यानी 4558। ये प्री एम्पलीफायर साउंड आईसी है। तो ये आईसी अगर शॉर्ट हो जाए, ख़राब हो जाए तो ये साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो इसके हम सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे। तो मीटर को हम 20 वोल्टेज डीसी में रखेंगे और ब्लैक प्रोज है उसे हम ग्राउंड में रखेंगे और पिन नंबर 1 के वोल्टेज चेक करेंगे। पिन नंबर 2, पिन नंबर 3, पिन नंबर 4 जो है ग्राउंड है इसकी। पिन नंबर 5 सप्लाई आती है। पिन नंबर 6, यानी फ्रेंड इस आईसी के सभी जो पिन है उसके वोल्टेज बढ़ गए हैं। तो हम इस आईसी को रिप्लेस करेंगे, इसकी जगह पे हम नया आईसी डालेंगे। तो हम इस कार्ड को बाहर निकालेंगे। फ्रेंड्स, इस आईसी को हम बाहर निकालेंगे और इसकी जगह पे नया आईसी इंस्टॉल करेंगे। हमने आईसी की सारी पिनों को जोड़ लिया है। तो आप चाहें तो इसमें फ्लक्स भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से आईसी जल्दी निकल जाता है। ऐसा करने से आईसी हम जल्दी निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये आईसी बाहर निकाल लिया है। तो ये जो प्रिंट है इसको हम साफ कर देंगे अच्छी तरह से। ये जो फ्लक्स लगी है इसे हम अच्छी तरह से साफ कर देंगे। फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखिए, ये जो आईसी है इसमें एक मार्क बना होगा आईसी के ऊपर। ये देखिए इसके नोज़ में, और जो हमारा कार्ड है इसमें भी ये मार्क बना है। तो हम इसे ऐसे सीधे रखेंगे
फिर इसके ऊपर हम पिनों के ऊपर सही ढंग से बिठाएं। फिर हम इसके ऊपर सोल्डिंग करेंगे। फिर धीरे धीरे से सोल्डिंग करेंगे हम। हमने फ्रेंड्स नया आईसी जो है डाल दिया है। अब इसे साफ करेंगे। फिर हम कार्ड को डीटीएच से जोड़ेंगे। ये लगा दी सप्लाई। अब इसके हम वोल्टेज चेक करेंगे। अब इसके वोल्टेज जो है 8 या 8.2 जो है वोल्टेज आ रही है। ये ग्राउंड हो गई और इसकी सप्लाई हो गई। फ्रेंड्स इसकी सप्लाई जो है 16.5 वोल्टेज आ रही है। और जो सभी पिनों के वोल्टेज हैं वो 8.1 या 8.2 वोल्टेज आ रहे हैं। ये देखिए 8.6, 8.12, 8.67 ये ग्राउंड हो गई और इसकी मेन सप्लाई हो गई 16.545, 8.45, 8.12। तो ये जो हमारा साउंड आईसी है ओके हो गया। अब हम इसे टीवी में लगा के चेक करेंगे। ये देखते हैं सिग्नल एलन भी होगी। और वीडियो तो शेरनी शेरनी हम सबको तेरे ऊपर गर्व है। की देर है और पुलिस आपकी पूरी मदद करेगी, जैसे वो आज सिमी की मदद कर रही थी। पूछताछ, जांच पड़ताल, पुलिस और कोर्ट कचहरी के डर से कई लोग बिना आवाज उठाए चुपचाप। फ्रेंड्स आपने देखा किस तरह से हमने ये जो साउंड आईसी है रिप्लेस किया और साउंड के फॉल्ट को क्लियर किया। तो मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।